तो भाई सबसे पहले ये सुनो। खत्म। तो दोस्तों अगर आप लोग भी कॉमेडी वीडियो बनाते हैं या फिर कॉमेडी रील्स या फिर कॉमेडी ब्लॉग्स बनाते हैं तो ये साउंड्स आप लोग को लेना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोग सोच रहे होंगे कि ये साउंड्स मैं कहाँ से लूँ और कैसे यूज करूँ और यहाँ पे मेरा चैनल को भी दिक्कत ना हो, तो आज की इस वीडियो में सारा कुछ बताऊँगा कि आप लोग कहाँ से ये साउंड्स को ले सकते हैं और यूज भी कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी के टाइम पे जो लोग हैं वो कॉमेडी वीडियो बहुत ज़्यादा बनाते हैं इंस्टाग्राम पे, इसलिए उनको ये साउंड इफेक्ट लेना बहुत ज़रूरी है, तब जाके उनका पूरा कॉमेडी रील्स बन पाता है। तो आप लोग की काम की वीडियो है तो आप लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे नॉइस कॉपीराइट साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए ना सबसे पहले आप लोग को गूगल पर आना होगा और यहाँ पे आप लोग को सर्च करना है माई इंस्टेंस। यहाँ पे इंस्टेंस इतना सर्च कर देना। इतना सर्च करने के बाद यहाँ पे आप लोग को ये पहली वेबसाइट देखने को मिल जाएगी। तो इस पर आप लोग को क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे डब्बे दिखेंगे आप लोग को हर कलर की। तो यहाँ पे आप लोग को इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे किस तरह का साउंड आ रहा है। ये सारे साउंड आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों, और यहाँ पे आप लोग को कॉपीराइट भी देखने को नहीं मिलने वाला है। आप लोग जो भी साउंड आप लोग को पसंद आए ना उस डिब्बे पे यहाँ पे क्लिक कर देना। ठीक, यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप लोग का साउंड सुनाई देगा। और यहाँ पे अगर आप लोग जो साउंड चाहते हैं वो साउंड नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे आप लोग सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ सर्च करने पर भी आप लोग का साउंड आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं ये वाला साउंड डाउनलोड करके दिखाता हूँ। डाउनलोड करने के लिए ना यहाँ पे आप लोग शेयर का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप लोग को क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप लोग नीचे देखेंगे, नीचे फाइल का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे डाउनलोड, ये डाउनलोड पर इस पर आप लोग को क्लिक करना है। इस पे जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ से आप लोग का जो ये साउंड इफेक्ट रहेगा ना ये डाउनलोड हो जाएगा दोस्तों। अगर डाउनलोड नहीं होता है तो आप लोग बताइए, आप लोग को तुरंत मैं रिप्लाई दूंगा। बैक आना है, बैक आने के बाद अपने फाइल मैनेजर को ओपन कर लेना है। यहाँ पे फाइल मैं ओपन कर लिए, यहाँ पे ऑडियो पर जाता हूँ। इस पे जाने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं वही वाला साउंड इफेक्ट आ चुका है। अब ये साउंड इफेक्ट को वीडियो पे कैसे यूज करना है ये भी बताऊंगा। तो सबसे पहले आप लोग को अपना एडिटिंग ऐप ओपन कर लेना, जो भी ऐप से आप लोग एडिटिंग करते हैं उस पर क्लिक करके यहाँ से आप लोग को यहाँ पे न्यू वीडियो पर क्लिक करके यहाँ से आप लोग को ये एक वीडियो ले लेना, जो भी वीडियो आप लोग को लेना हो। तो यहाँ से मैं ये वाली वीडियो ले लेता हूँ। वीडियो लेने के बाद यहाँ पे आप लोग सबसे नीचे देखेंगे ऑडियो का ऑप्शन मिलता है। हर एडिटिंग ऐप में ऑडियो का ऑप्शन रहता है, इस पर आप लोग को क्लिक करके साउंड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। हर ऐप में रहता है एडिटिंग ऐप में। अब आप लोग को करना क्या है कि वही वाला जो साउंड इफेक्ट था ना उसी को आप लोग ले लेना। मेरे पास बहुत सारे, मैं कोई भी यूज कर सकता हूँ। तो दोस्तों ये वाला साउंड मैं यूज करके आप लोग को बता देता हूँ। यहाँ पे प्लस का आइकन मिलेगा, इस पर आप लोग को क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे ये वाला साउंड आप लोग को पास आ जाएगा। तो इसको थोड़ा सा कट कर देना। ठीक, अब जहाँ भी आप लोग को यूज करना हो वहाँ पे आप लोग को इसको रख दीजिएगा। यहाँ पे ये यूज हो जाएगा। और लास्ट का एंडिंग पार्ट आप लोग डिलीट करना मत भूलिएगा दोस्तों। यहाँ पे डिलीटिंग पर क्लिक कर डिलीट कर देना है। इतना करने के बाद इसी तरह आप लोग को सारे साउंड लगा लेना है जो भी जहाँ भी आप लोग को लगाना हो। और यहाँ पे एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग की वीडियो डाउनलोड हो जाएगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इसी तरह की यूट्यूब से रिलेटेड आप लोग के पास इंफॉर्मेशन आती रहेगी।